अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आई होप कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की रेसिपी बहुत ज़्यादा मज़े की, क्रंची और क्रिस्पी बनी है। होपफुली कि आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। शाम की चाय हो और कुछ चटपटा खाने को दिल चाहे तो इससे बेहतर कुछ नहीं। चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने मूंग दाल ली है 1/3 कप। इसको हम सोक कर देंगे। हमने इसे जस्ट ओवरनाइट भिगोना है, उसी में एक अच्छी खासी नरम हो जाएगी। हमने बॉयल नहीं करना इसको। अब मैं इसको छान लूँगी। इसका पानी मैंने रिमूव कर दिया है। अब एक पैन लेंगे, उसमें मेथी डालेंगे 1 टेबलस्पून के करीब। उसे हम थोड़ा सा रोस्ट कर लेंगे। इसको मैं निकाल लूँगी। अब मैंने 2 टेबलस्पून लिया है घी। जैसे ये गर्म होगा इसके अंदर हम डाल देंगे ज़ीरा 1 टीस्पून, कलौंजी 1 टीस्पून। अभी फ़िलहाल मैंने फ्लेम को ऑफ़ कर दिया है। अब मैंने अजवाइन डाली है चुटकी भर। नमक डाला है हाफ़ टी स्पून। आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा डाल सकते हैं। हल्दी डाली है हाफ़ टी स्पून। कुटी मिर्च डाली है हाफ़ टी स्पून। इसी तरह मैंने डाला है खुश्क धनिया, वो भी हाफ़ टी स्पून। अब जो मेथी हमने फ्राई की थी वो डाल दिए, कोरिएंडर लीव्स डाल दिए हैं। अब मैं इसमें करी लीव्स डालूँगी। मिंट्स 1 टीस्पून या 1 टेबलस्पून के करीब आप डाल सकते हैं। थोड़ा सा कुक करेंगे। 2 से 3 मिनट हम इसको कुक करेंगे। उसके बाद मैं इसमें दाल डाल दूँगी। दाल को डालने के बाद मज़ीद हम इसे 5 मिनट कम से कम कुक करेंगे। ये कुक हो चुकी है। अब मैं इसको ठंडा करने के लिए रख दूँगी। अब मैं इसमें डालूँगी सूजी हाफ़ कप, चक्की का आटा 2 कप। अब मैं इसमें डाल दूँगी दाल। दाल को डालने के बाद अच्छे से हम इसको मिक्स करेंगे। मिक्स करने के बाद हाथों की मदद से हम इसे ऐसे क्रम्स की तरह बनाते जाएंगे। इसमें जो पानी डालना है बहुत थोड़ा थोड़ा करके डालना है। हमने जो डो तैयार करनी है बहुत ज़्यादा हार्ड रखनी है, ताकि हमारे जो हम क्रैकर्स बना रहे हैं, जो स्नैक्स बना रहे हैं, वो क्रंची और क्रिस्पी बने। ऐसे ही मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालती जाऊंगी। बहुत एकदम से सारा नहीं डालना, अदरवाइज़ डो हमारी सॉफ्ट बन जाएगी तो काम ख़राब हो जाएगा। ये क्रैकर्स बहुत मज़े के बने हैं। आप जब एक बार ट्राई करेंगे तो बार बार बनाने को दिल चाहेगा और फरमाइश होगी घर वालों की कि यही क्रैकर्स बनाएं। बहुत मज़े के, बहुत क्रंची और क्रिस्पी बने। डो तैयार हो चुकी है। मैं इसको ढाँप के रख दूँगी 3 से 4 मिनट के लिए। आफ्टर 3 to 4 मिनट्स मैं इसको 2 पोर्शन में डिवाइड कर लूँगी। अब हम इसको एक शेप देंगे। हमने एक बड़ी सी रोटी बना लेनी है। जो रोटी बनाएंगे वो थिन होनी चाहिए, पतली होनी चाहिए। हमने मोटी नहीं रखनी। उसकी वजह ये है कि अगर आप मोटा बेलेंगे तो जो अब क्रैकर्स होंगे वो क्रंची नहीं बनेंगे, क्रिस्पी बिल्कुल नहीं बनेंगे। अब मैं कटर की मदद से शेप देती जाऊंगी, काटती जाऊंगी। आपके पास अगर कटर ना हो तो आप सिंपल ग्लास से भी काट सकते हैं। जो आपके पास चीज़ अवेलेबल हो उसके अकॉर्डिंग आप इसको शेप दे लें। शेप देने के बाद अगर थिक ही होते हैं तो आप इसको दोबारा से फिर बेल लें, क्योंकि जितना अच्छा बेल लेंगे, जितना पतला होगा, जितना थिन होगा, उतने ज़्यादा मज़े के क्रंची और क्रिस्पी बनेंगे। अब ऐसे ही मैं सारे तैयार कर लूँगी। मैंने सारे ही ऐसे 1 बाय 1 बना लिए थे। अब हम इसको फ्राई करेंगे। मैंने ऑयल फ्राई कर लिया है। मैं 1 बाय 1 इसके अंदर डालती जाऊँगी। हमने इन्हें मीडियम फ्लेम पे कुक करना है। हाई फ्लेम पे ये अंदर से कच्चे रह जाएंगे। ऊपर से तो कलर आ जाएगा लेकिन टेस्ट नहीं आएगा। आप इन्हें बच्चों को लंच में भी दे सकते हैं। मार्केट से जो क्रैकर्स या बच्चे लेस वगैरह खाते हैं उससे तो मच बेटर। आप बनाएं, ज़रूर ट्राई करें। ऐसे ही मैं अब ये जैसे ही कलर आ चुका है, मैंने बहुत ज़्यादा गोल्डन नहीं किए। अब मैं इन्हें निकाल लूँगी। ऐसे ही मैं बाकी भी फ्राई कर लूँगी। हमने इनको ज़्यादा डार्क कलर नहीं करना। सारे बन चुके हैं। आप ऐसे भी खा सकते हैं, जस्ट इसके ऊपर चाट मसाला डालें और आप इंजॉय करें इन्हें। इसके अलावा एक तरीका, एक मेथड और भी है जो मैं आपसे शेयर करूंगी अभी। बहुत ज़्यादा मज़े के और देखिए क्रंची कितने हैं, बहुत ज़्यादा क्रंची हैं।
आप इन्हें शाम की चाय के साथ पेश करें। अगर आप सपोज़ करें अगर आप चाय नहीं पसंद करते हैं या गर्मियाँ हैं तो नहीं लाइक करते तो एक मेथड और भी है। मैंने जैसे अब एक बाउल में मैं रख रही हूँ सारे क्रैकर्स। इसके ऊपर से पहले मैं मीठा दही जो है वो डाल रही हूँ। इसके बाद मैं इसके ऊपर इमली डालूँगी। आप अपनी मर्ज़ी की वेजिटेबल्स भी डाल सकते हैं। मैंने अनियन जस्ट यूज़ किए हैं इसके साथ। घर में पड़ी हुई जो धनिया की चटनी होती है आप वो यूज़ करें, उसका बहुत मज़े का फ्लेवर आता है। साथ ही मैं अनियन डाल दूँगी। अब मैंने एक बॉयल पोटैटो लिए है, उसके ऊपर मैं क्रश कर दूँगी, इससे भी बहुत ज़्यादा मज़े के लगेंगे। ये पापड़ी चाट बहुत मज़े की यूनिक है, वो भी ख़ास तौर पर मूंग की दाल की। इतने मज़े की हैं, चक्की का आटा, सूजी, मूंग की दाल हर घर में होती है, ज़रूर ट्राई करें। ऊपर से मैं थोड़ा-सा चाट मसाला स्प्रिंकल करूँगी। बहुत बहुत ज़्यादा मज़े के हैं। आपके पास 2 मेथड हैं, चाहे आप प्लेन खा लें, चाहे आप पापड़ी चाट बना के खा लें। एंजॉय करें। प्लीज़ फ्रेंड्स सपोर्ट माय चैनल, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है, सो प्लीज़ सपोर्ट करें मेरे चैनल को। हेल्दी खाएं, हेल्दी रहें, अपना और अपनी फैमिली का ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़। थैंक्स फॉर वॉचिंग।